Hello everyone, in this lecture we are going to discuss how to solve example using deduction form of Euler's theorem. We know that the statement of Euler's theorem is if z is equals to f of x comma y is a homogeneous function of degree n in x and y, here x and y are independent variable, then first statement is x del f by del x plus y del f by del y is equals to n into function. And second is x square del square f by del x square plus twice xy del square f by del x del y plus y square del square f by del y square is equals to n minus 1 into f of x comma y. This is the Euler's first theorem, and in this theorem function must be homogeneous. Now we see example. If we have given function, suppose it is u is equals to sine inverse of x square plus y square divided by x minus y, and we want to find the value of x del u by del x plus y del u by del y is equals to question mark. I will show you how to solve this example with the help of Euler's first theorem that we have discussed in the starting, and then after that we solve the same example with the help of induction form of Euler's theorem. Now if you observe this term, then sine inverse of x square plus y square divided by x minus y, here inside term is a homogeneous function, but this u is equals to sine inverse is not homogeneous function, because we know that sine inverse or sine e raised to the power x, any trigonometric function or term that we can express in the form of series. In the series, the term wise degree is changes. So if we write this sine inverse in the form of series, then term wise degree is different. That means this u is not homogeneous. Not homogeneous function. The u itself is not homogeneous function. That means यहाँ पे मैं Euler's theorem apply नहीं कर सकती. तो यहाँ पे क्या करेंगे? ठीक है. U is equals to sine inverse of x square plus y square divided by x minus y is not homogeneous function. But ये अंदर का term तो homogeneous दिख रहा है ना, सिर्फ ये sine inverse से problem है. So मैं sine inverse को क्या करती हूँ, left hand side में shift करती हूँ. तो ये हो जाएगा sine u is equals to x square plus y square divided by x minus y. ये आ जाएगा. Now see it. अब ये टर्म होमोजेनियस है, यहाँ से न्यूमरेटर में से एक्स स्क्वायर कॉमन, तो ये रहेगा वन प्लस वाई बाय एक्स ब्रैकेट स्क्वायर, डिनोमिनेटर से हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स कॉमन, तो इट इज ए वन माइनस वाई बाय एक्स. नाउ हियर वन एक्स कैंसिल, तो इट इज ए एक्स, एंड रिमेनिंग टर्म इज ए फंक्शन ऑफ वाई बाय एक्स. सो हियर दिस इम्प्लाय इज साइन यू को हम इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हैं. दिस इम्प्लाय साइन यू इज होमोजीनियस फंक्शन of degree n equals to 1 in x and y. तो ये क्या हो गया, u भले ही होमोजीनियस नहीं था, बट उसको चेंज करके न्यू फंक्शन में जब कन्वर्ट किया, तो नाउ साइन u इज होमोजीनियस फंक्शन ऑफ डिग्री 1 इन x एंड y. और यूलर्स थ्योरम क्या कहता है कि जो फंक्शन होमोजीनियस है, जैसे आपका f अगर होमोजीनियस है, तो बाय यूलर्स थ्योरम f is homogeneous function of degree n, so we can write x del f by del x plus y del f by del y is equals to n times function. Here आपका जो homogeneous होने वाला term है वो sin u है. That means यहाँ पे क्या हो जाएगा, we can write it is a x del sin u by del x plus y del sin u by del y is equals to n times function. So n is our 1 times function. Function is sin u. Yes. अगर ये वाला statement यहाँ पे मुझे chain rule apply करना है, क्योंकि sin u is a function of u. That means this term is differentiable with respect to u only. So यहाँ पे क्या करेंगे हम? ये del sin u by del x है. तो sin u को अगर u से differentiate possible है only, तो here we apply chain rule. By using chain rule, del sin u by del u into del u by del x. और sin u का derivative with respect to u हो जाएगा, it is a cos u, और del u by del x का term as it is. तो यहाँ पे अगर हम
इस टर्म को अगर रिप्रेजेंट करते इस तरह से, तो ये हो जाएगा एक्स कॉस यू डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई एज इट इज। हियर अगेन यूज चेन रूल, तो चेन रूल से ये होगा अगेन सेम टर्म, जस्ट ये एक्स के जगह पे वाई, क्योंकि यहाँ पे क्या है वाई। सो हियर वी गेट कॉस यू डेल यू बाय डेल वाई इज इक्वल्स टू साइन यू। बट जो हमें रिक्वायरमेंट है उसमें क्या चाहिए था, एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई। सो थ्रू आउट कॉस से डिवाइड कर लो, तो अगर कॉस से डिवाइड करते हो तो ये हो जाएगा एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई इज इक्वल्स टू साइन यू डिवाइडेड बाय कॉस यू, दैट इज नथिंग बट टैन यू। सो हियर जो फर्स्ट टर्म का आंसर है वो हो गया टैन यू। देखो समझ में आ रहा है क्या कि गिवन फंक्शन होमोजीनियस डायरेक्टली नहीं था, तो हमने न्यू फंक्शन में कन्वर्ट करके उसके करस्पॉन्डिंग सिंप्लीफाई किया है अगेन बाय यूजिंग यूलर्स थ्योरम। Below the video, you can see subscribe button. Click on that subscribe and there in the right hand side bell icon. Click on the icon to get the notification of updated video. In the left hand side, there is a Swati Think Mathematics icon. Click on that icon. You will see home page of my channel video playlist. Here in the playlist, all the videos are available in the folder form. So if you want video on particular topic, just click on that folder. यहाँ पे जैसे फर्स्ट निकाला है, अगर क्वेश्चन में इसके साथ में और एडिशनल एक क्वेश्चन ऐड करती हूँ, सपोज इट इज एक्स स्क्वायर डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स स्क्वायर प्लस ट्वाइस एक्स वाई डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स डेल वाई प्लस वाई स्क्वायर डेल स्क्वायर यू बाय डेल वाई स्क्वायर, इसकी भी मुझे वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब ऑलरेडी हमने ये वाला टर्म निकाल के रखा है, इसी को अगर हम फिर से डिफ्रेंशिएट करते विद रिस्पेक्ट टू एक्स वाई, तो देखो क्या होगा। सपोज ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट, तो इसको इक्वेशन नंबर कैपिटल ए कर दी। नाउ हियर डिफ्रेंशिएट इक्वेशन कैपिटल ए पार्शियली विद रिस्पेक्ट टू एक्स। इफ यू डिफ्रेंशिएट पार्शियली विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो नाउ सी हियर इट कंटेंट u is also function of x और यहाँ पे x भी है, तो here apply product rule, तो first term as it is, derivative of second term, तो it is del square u by del x square plus derivative of first term, second term as it is, तो it is del u by del x plus ये y constant as it is because we are differentiating partially with respect to x, तो y as it is, derivative of u with respect to x, तो it is del square u by del x डेल वाई, ये हो जाएगा। देन राइट हैंड साइड टैन का डेरिवेटिव, तो डेरिवेटिव ऑफ अगर टैन निकालते हो तो यहाँ पे टैन का डेरिवेटिव बट अगेन डेरिवेटिव ऑफ एंगल टर्म, क्योंकि एंगल यू है और यू इज अ फंक्शन ऑफ एक्स वाई, सो अगेन डेरिवेटिव ऑफ यू इट इज डेल यू बाय डेल एक्स। बट ये जो टर्म है ना, यहाँ पे जो हमें रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे जो डिफ्रेंशिएट एक्स से किया है उसको मल्टीप्लीकेशन में एक्स स्क्वायर, सो इन द नेक्स्ट स्टेप वी हैव टू मल्टीप्लाई बाय एक्स। अगर थ्रू आउट एक्स से मल्टीप्लाई करते तो इट इज एक्स स्क्वायर डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स स्क्वायर प्लस एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस एक्स वाई डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स डेल वाई इज इक्वल्स टू, राइट हैंड साइड में भी एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा दिस टर्म, सपोज इट इज अवर इक्वेशन नंबर वन। Now, जैसे हमने एक से डिफ्रेंशिएट किया पार्शियली इक्वेशन कैपिटल ए को, सिमिलरली अगर सेकेंड डेरिवेटिव ऑफ वाई के लिए इस इक्वेशन को पार्शियली वाई से डिफ्रेंशिएट करेंगे, सपोज डिफ्रेंशिएट इक्वेशन कैपिटल ए पार्शियली विद रिस्पेक्ट टू वाई। अगर वाई से डिफ्रेंशिएट करते तो ये एक्स का टर्म कॉन्स्टेंट एज इट इज, डेरिवेटिव ऑफ दिस टर्म विद रिस्पेक्ट टू वाई ये कॉन्स्टेंट नहीं है बिकॉज ये यहाँ पे यू कंटेन है, यू इज अ फंक्शन ऑफ एक्स वाई, सो हियर डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स डेल वाई, देन प्लस हियर अप्लाई प्रोडक्ट रूल, क्योंकि यहाँ पे वाई दोनों टर्म में, तो फर्स्ट टर्म एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड टर्म इट इज डेल स्क्वायर यू बाय डेल वाई स्क्वायर प्लस डेल यू बाय डेल वाई एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट टर्म, तो वाई का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू वाई इज वन इज इक्वल्स टू राइट साइड के टर्म का डेरिवेटिव अगेन डेरिवेटिव ऑफ यू इट इज डेल यू बाय डेल वाई। नाउ हियर मल्टीप्लाई बाय वाई मल्टीप्लाई बाय वाई, और देखो यहाँ पे है ना मैंने जो टर्म है इससे वाई से अगर डिफ्रेंशिएट करें तो यहाँ पे क्या किया है डेल स्क्वेयर
यू बाय डेल वाई डेल एक्स, इस टर्म को मैंने इस तरह से लिखा है, मतलब इस होमोजेनियस फंक्शन के अंदर डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स डेल वाई इज इक्विवेलेंट रहता है डेल स्क्वायर यू बाय डेल वाई डेल एक्स। तो इसके वजह से मैंने ये टर्म इस तरह से लिखा है। नाउ इफ यू मल्टीप्लाई बाय वाई थ्रू आउट देन वी गेट एक्स वाई डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स डेल वाई प्लस वाई स्क्वेयर डेल स्क्वायर यू बाय डेल वाई स्क्वेयर देन हियर प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई इज इक्वल्स टू वाई डेल यू बाय डेल वाई। दिस इज इक्वेशन सेकेंड। फर्स्ट और सेकेंड को मैं ऐड करती हूँ, तो ये फर्स्ट टर्म का, ये फर्स्ट टर्म है एक्स स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स वाई का जो टर्म है ये वाला यहाँ पे भी है और इस टर्म में भी कंटेन है, ये एक्स वाई एक्स वाई। तो ये हो जाएगा ट्वाइस एक्स वाई डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स डेल वाई प्लस वाई स्क्वेयर का एक ही टर्म है इसमें, यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन में नहीं है, तो इट इज वाई स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल वाई स्क्वेयर प्लस। अब ये वाले दो टर्म्स तो हमने लिख लिया, रिमेनिंग है ये फर्स्ट, ये मिडल वाला टर्म, और यहाँ पे ये दो टर्म हमने लिखे, रिमेनिंग है ये लास्ट टर्म। नाउ सी हियर एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई। राइट हैंड साइड के टर्म में अगर चेक करते तो फर्स्ट और सेकेंड दोनों इक्वेशन में ये सेक वाला टर्म कॉमन है, तो इसको अगर कॉमन आउटसाइड निकालते हो तो रिमेनिंग जो ब्रैकेट में रहेगा फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन दिस एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई, और इसकी वैल्यू ऑलरेडी हमने निकाल के रखा है। नाउ सी हियर इन इक्वेशन नंबर कैपिटल ए एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई इज नथिंग बट टैन यू। अगर ये टैन यू है तो यहाँ पे टैन यू पुट अप कर दो, सो हियर एक्स स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स स्क्वेयर प्लस ट्वाइस एक्स वाई डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स डेल वाई देन प्लस वाई स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल वाई स्क्वेयर प्लस इट इज नथिंग बट टैन यू, और ये भी क्या है आपका ये जो ब्रैकेट है ये सेम है, तो इट इज ए टैन। बट वैल्यू किसकी निकालनी थी, ये टर्म की, ये जो टर्म है इस टर्म की वैल्यू निकालनी थी, तो ये जो टर्म है इसकी वैल्यू निकालने के लिए टैन यू को राइट साइड में शिफ्ट कर दो, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स स्क्वेयर प्लस ट्वाइस एक्स वाई डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स डेल वाई प्लस वाई स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल वाई स्क्वेयर इज इक्वल्स टू राइट साइड का टर्म एज इट इज, और ये माइनस ऑफ टैन यू आ जाएगा, जिसमें राइट साइड में टैन यू का टर्म कॉमन है, इसको कॉमन निकालते हो तो ये आ जाएगा। अभी दिस इज अवर फाइनल आंसर। नाउ वी सी डिडक्शन फॉर्म ऑफ यूलर्स थ्योरम एंड विद द हेल्प ऑफ डिडक्शन फार्मूला वी कैन सॉल्व द सेम एग्जाम्पल। जैसे यहाँ पे हमने देखा था कि यू इक्वल्स टू जो टर्म है इट इज नॉट होमोजीनियस फंक्शन, तो ऐसे अगर टर्म है तो हमने फंक्शन क्रिएट किया था सेकेंड फंक्शन दैट इज अ एफ ऑफ यू, मतलब ये यू इज नॉट होमोजीनियस फंक्शन, बट हमें जो न्यू फंक्शन मिला है साइन यू, ये साइन यू कैसा है फंक्शन ऑफ यू है, तो ये होमोजीनियस हुआ था। सो ये सेकेंड थ्योरम का स्टेटमेंट इज इफ एफ ऑफ यू इज होमोजीनियस फंक्शन ऑफ डिग्री एन इन एक्स एंड वाई वेयर यू इज ए फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई देन नंबर वन एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई इज इक्वल्स टू एन एफ ऑफ यू डिवाइडेड बाय एफ डैश ऑफ यू, और ये जो राइट हैंड साइड की टर्म है इसे को हम लिख सकते हैं इट इज ए जी ऑफ यू, न्यू रोटेशन दिया है जस्ट, ये जो फंक्शन ऑफ यू रहेगा वी राइट इट इज ए जी ऑफ यू। एंड सेकेंड स्टेटमेंट इज एक्स स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स स्क्वेयर प्लस ट्वाइस एक्स वाई डेल स्क्वेयर यू बाय डेल एक्स डेल वाई प्लस वाई स्क्वेयर डेल स्क्वेयर यू बाय डेल वाई स्क्वेयर इज इक्वल्स टू जी ऑफ यू इन ब्रैकेट जी डैश ऑफ यू माइनस वन।
स्टेटमेंट का मीनिंग किस तरह से, सपोज आपके पास में यू एक टर्म है, यू इज ए फंक्शन ऑफ एक्स वाई, ये यू इटसेल्फ इज ए फंक्शन ऑफ एक्स वाई, इसके बारे में नहीं पता है कि ये होमोजीनियस है कि नहीं, बट ये जो एफ ऑफ यू है होमोजीनियस फंक्शन ऑफ डिग्री एन इन एक्स एंड वाई, तो यू इटसेल्फ नॉट होमोजीनियस, तो वी हैव टू मेक न्यू फंक्शन एफ ऑफ यू व्हिच इज ए होमोजीनियस फंक्शन, एंड इफ इट इज होमोजीनियस देन वी हैव टू यूज दिस. अब ना सही है, जो हमने प्रीवियस में अभी जो एग्जांपल किया है ना, सेम एग्जांपल हम इस थ्योरम की हेल्प से सॉल्व करेंगे, यही सेम एग्जांपल मुझे ये दो टर्म निकालने हैं, विद द गिवन टर्म है हमारे पास में गिवन यू इज इक्वल्स टू साइन इनवर्स ऑफ एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर डिवाइडेड बाय एक्स माइनस वाई, ये गिवन है, और यहाँ से हमने क्या किए थे कि वी हैव टू राइट साइन यू इज इक्वल्स टू एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर डिवाइडेड बाय एक्स माइनस वाई, इससे हमें न्यू फंक्शन मिला है साइन यू, किसका फंक्शन है ये, यू का, दैट मीन्स हियर एफ ऑफ यू इज इक्वल्स टू साइन यू, क्या ये होमोजीनियस है, यस इट इज ए होमोजीनियस, जस्ट ऑफ डिग्री एन इक्वल्स टू वन इन एक्स एंड वाई, तो अब ये अगर होमोजीनियस है तो ये जो यूलर्स थ्योरम सेकेंड क्या कहता है, अगर इस तरह का कंडीशन है तो आप इस तरह से लिख सकते हो, सो ये बाय फर्स्ट स्टेटमेंट एक्स डेल यू बाय डेल एक्स प्लस वाई डेल यू बाय डेल वाई इज इक्वल टू एन एफ ऑफ यू डिवाइडेड बाय एफ डैश ऑफ यू, हियर एफ ऑफ यू इज साइन यू, सो एफ डैश ऑफ यू इज इक्वल टू डेरिवेटिव ऑफ साइन इज कॉस यू, पुट द वैल्यू हियर एन इज वन एंड हियर एफ ऑफ यू इज साइन यू डिवाइडेड बाय एफ डैश इज कॉस यू दैट इज ए टैन यू, तो ये जो फर्स्ट स्टेटमेंट है इसका आंसर आ गया टैन, और जो हमने निकाल के रखा था ये जो हमने फर्स्ट थ्योरम की हेल्प से निकाला है उसका भी आंसर क्या है, इट इज ए टैन, तो नाउ सी हियर इस थ्योरम से भी क्या हो रहा है, वही आंसर आ रहा है. अब सेकेंड पार्ट क्या है, सेकेंड स्टेटमेंट इज ये जो आंसर है उसको आप कंसिडर करो जी ऑफ यू इक्वल्स टू टैन यू, प्रीवियस फर्स्ट स्टेटमेंट से जो भी आंसर आएगा उस आंसर को वी हैव टू कंसिडर न्यू फंक्शन दैट इज जी ऑफ यू, और जी ऑफ यू का अगर डेरिवेटिव निकालते हो तो जी ऑफ यू का डेरिवेटिव हो जाएगा इन दिस वे, नाउ हियर द स्टेटमेंट इज एक्स स्क्वायर डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स स्क्वायर प्लस ट्वाइस एक्स वाई डेल स्क्वायर यू बाय डेल एक्स डेल वाई प्लस वाई स्क्वायर डेल स्क्वायर यू बाय डेल वाई स्क्वायर इज इक्वल्स टू, और यहाँ पे इक्वल्स टू में क्या है, सेकेंड थ्योरम का स्टेटमेंट क्या कहता है, वी हैव टू टेक जी ऑफ यू इन ब्रैकेट जी डैश ऑफ यू माइनस वन, सो हियर g of u in bracket g dash of u minus 1, here g of u की वैल्यू है tan u, g dash of u की वैल्यू है sec and here minus 1, और देखो ये जो हमने निकाल के रखा है आंसर डायरेक्टली जो हमने सॉल्व किया था उसका आंसर और ये आंसर दोनों सेम, तो मतलब ये थ्योरम की हेल्प से सॉल्व करो या फिर डायरेक्टली आप फर्स्ट मेथड से सॉल्व करो, दोनों से क्या होगा सेम आंसर आएगा.